الله وبركاته. الحمد لله لوليه والصلاة والسلام على نبيه وآله وأصحابه أجمعين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ولا تقولوا لمن يقتل في سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. صدق الله العلي العظيم وصدق رسوله النبي الكريم الأمين الرؤوف الرحيم. بعد توحید کے متوالو شمعی رسالت کے پروانو اولیاء امت کی جانسارو عاشقانی خواجہ و رضا فداکارانی غوث اعظم محبانی حسنین کریمین اہل بیت رضی اللہ تعالی عنہم اجمعین، گفت و شنی سے قبل آئیے ہم اور آپ اپنی محبتوں کا ثبوت پیش کریں اور ساری کائنات کے آقا و داتا، سب سے بہتر، سب سے اعلیٰ، سب کے سردار، سب کے آقا، عالی وقار، مدینے کے تاجدار، نائب پروردگار حضرت محمد اللہ علیہ وسلم کی بارگاہ اقدس میں خراج محبت پیش کریں، درود پاک پڑھیں. اللہ رب محمد صلی اللہ علیہ وسلم، نحن عباد محمد صلی اللہ علیہ وسلم. شاعر کہتا ہے، کس کس پہ تیرا فیض و کرم عام نہیں. توجہ دیں فیضان صاحب، بڑا پیارا شعر ہے. کس کس پہ تیرا فیض و کرم عام نہیں، تو نوازے نہ کسی کو یہ تیرا کام نہیں. تو نوازے نہ کسی کو یہ تیرا کام نہیں. اور ہجر نبی میں، غم ہجر نبی میں بہا لینے دو صوفی آنسو، تیری رحمت نہ بلا لوں تو میرا نام نہیں. یا خدا بحر جناب مصطفیٰ امداد کن، یا رسول اللہ اس بحر خدا امداد کن. غوث اعظم بمن بسر و ساما، مدد قبلہ دی، مدد کعبہ ایما، مدد قادریم نعرہ یا غوث اعظم میزنم دم دا شیخ امام احمد رضا خان قطب عالم میزنم. خطبہ مسنونہ کی بات میں نے جس آیت کریمہ کی تلاوت کی ہے، آج ساتویں شب میں اس کا مفہوم ترجمہ یہ ہے، اللہ رب العزت وحدہ لا شریک فرماتا ہے، انہیں ہرگز آپ مردہ نہ کہو جو اللہ کی راہ میں قتل کیے جائیں، بلکہ وہ تو زندہ ہیں پر انہیں سمجھنے کا تمہیں شعور نہیں. اور یہی وہ جماعت ہے جنہیں اللہ آزماتی ہے، کبھی اولاد دے کر، کبھی پھلوں میں کمی کر کے، بھوک سے، پیاس سے، شدت سے اللہ انہیں آزمائش میں ڈالتا ہے. اور یہ ایسی مصیبت ہوتی ہے جس مصیبت میں اللہ رب العزت بعد میں خیر عطا کرتا ہے. اور اللہ کہتا ہے ان کے بارے میں، انا للہ و انا الیہ راجعون، کہ ہم اللہ کے ہیں اور ہمیں لوٹ کر اللہ کے پاس جانا ہے. یہ قرآن مقدس کی دوسرے پارے کی آیت کریمہ تھی، اس میں اللہ نے
अपनी राह में लड़ने वालों पर एजाज बख्शा। उन्हें अल्लाह ने इज्जत अता फरमाई और उन्हें रिफात अता की कि मेरे बंदे जो मेरे लिए मेरी राह में कत्ल हो जाएं, उन्हें तुम मुर्दा नहीं कह सकते। अरे मैं तो उन्हें इतनी इज्जत देता हूँ। वला तहसबन्ना लजीना कुतिलू फी सबीलिल्लाहि अमवाता, जो मेरी राह में कत्ल हो जाएं, मार दिए जाएं, उन्हें तुम मुर्दा गुमान भी ना करो। ये शहदा की जमात इमाम हुसैन आली मकाम हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर की यहाँ शहर मक्का में तशरीफ फरमा है। यहाँ से गुफ्तगु शुरू खत्म की मैंने। इमाम हुसैन अली मकाम मक्के शरीफ पहुंचे, अहले मक्का ने आपका इस्तकबाल किया, आपको तहनियतें पेश फरमाई, आपके हाथों को चूमा, आपके कदमे मुबारक को बोसा दिया, आपके साथ में आपकी औलाद, आपके अजीज व अकराबा, इन सभी को उन्होंने इज्जत व तकरीम की और साथ ही साथ उनसे हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने उमर, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अबू बकर, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने गनी रजी अल्लाह तआला अन्हुम अजमईन, वो जलील कद्र सहाबी जिसमें हजरत तलहा भी हैं, हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर भी हैं, इन तमाम सहाबा ने हजरत इमाम हुसैन अली मकाम रजी अल्लाह तआला अन्हु ने रोका और ये कहा, आप अपने इरादे को बदल डालिए। ऐ हुसैन, शायद तुम्हें वो बात याद हो, यही कूफा वाले हैं जिन्होंने आपके जद्दे आला, आपके वालिदे मुहतरम हजरत अली मुर्तजा करमल्लाहु वजहुल करीम को भी धोखा दिया। यही वो लोग हैं जिन्होंने शियाने अली अपने आप को कहा और फिर हजरत इमाम हुसैन को जहर दे करके कत्ल कर दिया। यही वो लोग हैं ऐ इमाम हुसैन जिन्होंने आका अली सलाम के दामाद अली मुर्तजा के खिलाफ आवाजों को बुलंद किया। ए इमाम हुसैन अली मकाम, यही वो लोग हैं जिन्होंने हजरत अमीर माविया के साथ आकर के और हजरत अली के बीच में इख्तलाफ पैदा किया। आपको शायद ये नहीं मालूम है, ए हुसैन, ये दगा करने पर जब आते हैं और दुनिया की दौलत, दुनिया की लालच में जब अपने आप को दुनिया के सामने रख देते हैं तो दीन की रोशनी इनको दिखाई नहीं देती है। गोया कि खामोशी ये हुसैन ये कह रही थी कि हम तो मिशाले दीन लेकर चले हैं, हम तो मशाले दीन को जला रहे हैं, हमारा काम है लोगों को रोशनी देना। अब ये उनकी बात रही कि उन्हें उस रोशनी में दीन नजर नहीं आता बल्कि दुनिया नजर आती है। उन्होंने आयत करीमा को तिलावत किया, तरल हयात दुनिया फइनल जहीम ही अलमावा। ऐ अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर, जो अपनी जिंदगी को जहन्नम बनाना चाहता हो, जो अपनी जिंदगी को तबाह करना चाहता हो, जो अपनी जिंदगी को बर्बाद करना चाहता हो, जो अपनी जिंदगी में जहन्नम के शोले देखना चाहता हो, जो अपनी जिंदगी में आका अलैहिस्सलाम की शफा से महरूमी चाहता हो, जो अपनी जिंदगी में अली मुर्तजा के चेहरे मुबारक की महरूमी चाहता हो, जो अपनी जिंदगी में कब्र को अपनी अंधेरी में तब्दील करना चाहता हो, तो इसमें हुसैन क्या कर सकता है? हुसैन तो सिर्फ रोशनी दिखाने का काम करता है। अब उनके दिल रोशन हो जाए तो फबहा, रोशन नहीं होते तो अल्लाह उसका रसूल जानता है। लेकिन हम ये फैसला कर चुके हैं, अल्लाह के हबीब की उम्मत जो हमारे आशिकीन हैं, जो हमारे मुत्तकीन हैं, जिन्होंने हमारे आका पर भरोसा किया, हमारे आका के लाए हुए दीन पर भरोसा किया, अल्लाह के मजहब इस्लाम पे भरोसा
किया। उसके बाद में उन्होंने हजरत अबू बकर सिद्दीक पे भरोसा किया, दीन चलता रहा। हजरत उमर फारूक आजम पे भरोसा किया, दीन चलता रहा। खैर आफियत के साथ में दीन बढ़ता गया, इस्लाम का झंडा बुलंद होता गया। उसके बाद में लोगों ने हजरत उस्मान गनी पे भरोसा तवक्कुल कर लिया, ये दीन के लायक है, दीन के हामिल है, लिहाजा हम इनकी बैत कर लेते हैं। और उन्हीं के साथ लोगों ने दीन की तरक्की और आबियारी और इशाअत के लिए अपनी जानों को पेश कर दिया, जान जाने अपनी पेंग को पेश कर दिया। उसके बाद में अली मुर्तजा हमारे अब्बा जान के उन्हें अपने हाथों पे हाथ देकर और बैत ले ली, और साथ ही साथ उन्होंने दीन के फरोख के लिए अपनी जानों को कुर्बान कर दिया। इसी तरीके से हम भी उनके साथ में हैं। लिहाजा जब उनको सताया जाता है, उनको परेशान किया जाता है, यजीद और यजीदी सारे मिलकर के हमारे कूफा में जो मिलने वाले हैं, हमारे आका के जो मानने वाले हैं, उन पर जुल्म और सितम के ये पहाड़ तोड़ रहा है। और मैंने सारे खतूत हजरत अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर के सामने लाकर के हजरत इमाम हुसैन अली मकाम ने डाल दिए थे और कहा था, बताइए खत में लिखा हुआ है, कहीं लिखा यह है कि हमारे बच्चों को यतीम कर दिया गया है, कहीं लिखा है हमारी औरतों को बेहवा कर दिया गया है, तो कहीं ये लिखा है हमारी जायदादों को जब्त कर लिया गया है, और कहीं ये लिखा है हम दाने दाने को परेशान हैं, कतरे कतरे को परेशान हैं, हम यजीद पलीद नापाक की बयत नहीं करेंगे, हम उसका दीन नहीं मानते हैं, उसकी शरीयत नहीं मानते हैं। अरे उसका दीन ही क्या था, उसकी अपनी मर्जी का नाम दीन था, उसकी शरीयत ही क्या थी, उसके अपने चेले चपाटों के मशवरे शरीयत थे। आप तवज्जो दीजिए, एक यहूदी नाम का शख्स है जो यजीद पलीद का ये मशवरा कर रहा है, जो मुशीर रहा है, जो यजीद पलीद को मशवरे दिया करता था, उसके पास ये बैठ करके जो वो कहता था वही यजीद करता था। इमाम हुसैन अली मकाम ने सारे खत लिख दिए, लोगों ने मशवरा किया, ये बात तय कर ली। ऐ अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर, इतनी अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर कोई और बात कहो तो हम मान लेते हैं, लेकिन ये तयशुदा बात है कि हम अपनों की जान को बचाने के लिए अपनी जाने नहीं बचाएंगे बल्कि अपनों को बचाएंगे, और जहां हमारा दीन खतरे में हो वहां अपनी जान देना भी हम पसंद कर लेंगे, मगर हरगिज हम अपने कदम को नहीं रोकेंगे। हमने शहर मदीना अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर सिर्फ और सिर्फ इसलिए छोड़ा था कि हमारे आका के शहर मुकद्दस में खून की होली न खेली जाए। हमने अपने शहर मुकद्दस मदीना को इसलिए छोड़ा था कि वहां किसी बच्चे को बेसहारा न किया जाए। हमने शहर मदीना सिर्फ इसलिए छोड़ा था कोई ये ना कह सके कि नबी के नवासे ने शहर मुतहर को नापाक कर दिया है। अब शहर मक्का की बात आई है, अगर शहर मक्का में भी लोग यही तशद्दुद करेंगे और यही उम्मीद रखते हैं कि हम यजीद से हाथ मिला लें, यही उम्मीद रखते हैं कि हम यजीद की बायत को कबूल कर लें, तो याद रखो हम शहर मक्का भी छोड़ देंगे मगर यजीद के हाथों में हाथ नहीं देंगे। अब्दुल्लाह इब्ने जुबैर और हजरत अब्दुल्लाह इब्ने अब्बास के मशवरे को कबूल कर लिया गया। ठीक है हुसैन मुकद्दस, ऐ नबी के प्यारे नवासे, ऐ फातिमा सहरा के लाल, ऐ नूरे नसर, यकीनी तौर पर तुम वही करो जो तुम्हारा दिल चाहता है, क्योंकि तुम्हारी आदत मुस्तफा की आदत है, तुम्हारा सोचना मुस्तफा का सोचना है, तुम्हारा कहना मुस्तफा का कहना है, तुम्हारी शक्ल मुस्तफा की शक्ल है, हम तुम्हारी राय पे लब्बैक कहते हैं। पर ऐ हुसैन जरा ये बताओ तुम्हारे बाद कौन ऐसा नवासा है इसे हम देख के मुस्तफा को याद करेंगे, तुम्हारे बाद कौन ऐसा हसीनो जमील है इसे देख कर हम मुस्तफा के हुस्न को याद करते हैं, तुम्हारे बाद कौन ऐसा है जिसको हम देखेंगे ये मुस्तफा गाहे ये मुस्तफा जान रहमत सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की बोसा गाहे मुस्तफा है। मेरे आका के ये जो हुलकूम है, आका हुसैन का जो हुलकूम है, ये मुस्तफा जान रहमत की बोसा गाहे, इसको मेरे आका बार बार चूमा करते थे, हुसैन के हुलकूम को बार बार चूमा करते थे। जब सहाबा जमा होते थे तो सहाबा कहते थे, ऐ हुसैन प्यारे जरा अपना कुर्ता शरीफ थोड़ा नीचा कीजिए और अपना हुलकूम दिखाइए, क्या करोगे देखे। अरे यही तो है, इसको मैंने बार बार देखा है कि मुस्तफा इसको चूमा करते थे। हम वो जब चूमा चूमने को तसव्वुर करते हैं तो मैं आज भी ऐसा लगता है हुसैन, आज भी ऐसा महसूस होता है कि आपको हुलकूम को मुस्तफा चूम रहे हैं। ऐ मुस्तफा जाने रहमत के प्यारे नवासे,
आप ना चाहिए, हम में से किसी का इंतखाब कर लीजिए, हम में से किसी को चुन लीजिए, और चुनने के बाद में हम पहले कूफा जाएंगे, वहां के हालात देखेंगे, अगर वहां के हालात सही होंगे तो फिर हम वापस आकर आकर के आपको इत्तला देंगे और आप जाने के लिए तैयार हो जाइएगा। इसके लिए हजरत मुस्लिम बिन अकील को तय किया गया, ये आपके चचाजात भाई है, हजरत मुस्लिम बिन अकील अकील के शहजादे हैं। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने कहा मैं जाऊंगा तो जरूर ये हुसैन का हुक्म है या मशवरा है, लेकिन मैं अपने शहजादों को साथ में लेके जाऊंगा। हजरत इब्राहिम और मोहम्मद आपके दोनों शहजादे हैं। मुअर्रखीन इनके बारे में ये लिखते हैं कि हजरत इमाम मोहम्मद की उम्र 7 साल है और हजरत इब्राहिम की उम्र 9 साल है। हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील के साथ में दोनों शहजादे चल देते हैं खरामा खरामा। बहुत सारे खतूत आए हुए हैं, हुसैन को बुला रहे हैं। अब मुस्लिम बिन अकील का सफर कूफा शुरू हो जाता है। मुस्लिम बिन अकील हजरत मुस्लिम बिन अकील कूफा में गवर्नर हाउस में दाखिल होते हैं। उसके बाद में आपने लोगों से बातचीत की और गुफ्तगु की। आपकी हुस्ने गुफ्तार और हुस्ने गुफ्तगु से ये बात तय हो गई थी कि पूरा कूफा तकरीबन 40,000 लोगों ने हजरत इमाम मुस्लिम बिन अकील के हाथों पर बैत करके वफा की उम्मीद को जताया था। कूफियों ने ये कहा था हम यजीद को किसी हद तक बर्दाश्त नहीं कर सकते हैं, हमें बस आका हुसैन की जरूरत है, आप आका हुसैन को बुला लीजिए, हमें कोई शिकवा शिकायत नहीं है, फिर हमारे बच्चे यतीम हो जाए तो हम कोई शिकायत नहीं करेंगे, हमारी माए बेसहारा हो जाए हमें कोई शिकायत नहीं है, लेकिन इमाम हुसैन को आना पड़ेगा। आज इमाम हुसैन अगर नहीं आते हैं तो कल हम बरोज़े महशर नबी के नवासों के सामने आकाए कायनात से अर्ज करेंगे या रसूल अल्लाह, ऐ या रसूल अल्लाह, नबियों के सरदार बनकर के यहाँ आए हो आप, इमामुल अंबिया बनकर के आए हो, अल्लाह ने आपको साहिब इख्तियार बनाया है, या रसूल अल्लाह हम कूफा की सरजमीन पर थे, हम पे जुल्म और तशद्दुद के पहाड़ तोड़े जा रहे थे, हम पे नेज़े और पर्चियां चलाई जा रही थी, हमारे मालों को छीना जा रहा था, हमारे बच्चों को यतीम किया जा रहा था, हमारे दीन को पामाल किया जा रहा था, हमारे दीन को झुटलाया जा रहा था, बच्चियों के साथ में शाहराहों पर रचाया जा रहा था, लेकिन इमाम हुसैन आपका नवासा बचाने नहीं आया था, इमाम हुसैन को दीन का ख्याल नहीं था। इस तरह की बातें करके हजरत मुस्लिम बिन यकील को रोला दिया। हजरत मुस्लिम बिन यकील ने खत लिख दिया, खत में ये लिखा था ए मेरे प्यारे भाई हुसैन मुकद्दस, कूफा के लोगों ने तकरीबन 40,000 लोगों ने बैत ले ली है, आपका इंतजार कर रहे हैं, हालात बड़े साजगार हैं, बड़े शानदार माहौल में तशरीफ लाइए, हम आपका इस्तकबाल करेंगे, गवर्नर हाउस पे हमारा कब्जा हो चुका है, अब कोई यजीदी नहीं आएगा, अब कोई यजीद नहीं आएगा, अब तो हर तरफ हुसैन होगा, लोगों के दिलों में हुसैन है, लोगों की नजरों में हुसैन है, लोगों की आंखों में हुसैन है, लोगों की आदतों में हुसैन है, लोगों की गुफ्तार में हुसैन है, लोगों की रफ्तार में हुसैन है, लोगों के चाल में हुसैन है, लोगों के चलन में हुसैन है, बच्चियों की लोरी में हुसैन है, लोगों की मामाओं की सौतो आवाज में हुसैन है। हुसैन आप चले आइए। खत पहुंचता है इमाम हुसैन अली मकाम को, जैसे ही खत मिलता है वहां इमाम अली मकाम चल देते हैं। इधर हजरत मुस्लिम बिन अकील की ये खबर हजरत नोमान बिन बशीर को मिलती है कि इतने लोगों ने बैत कर ली है। हजरत नोमान बिन बशीर ने कोई कहीं पर मुआफ़ा किसी से नहीं किया है, बल्कि हमेशा अपने आंसुओं से अपनी आंखों को तर किया है। नोमान बिन बशीर ने कहा यजीद बहुत गंदा आदमी है, यजीद बहुत नापाक आदमी है, यजीद बहुत पलीद आदमी है, ऐ मुस्लिम बिन अकील ऐसा ना करो कि यहाँ खून बह जाए, मैं ये नहीं चाहता यहाँ खून बहे, मुस्तफ़ा के लालों को यहाँ पर लाया जाए, मुस्तफ़ा के लालों को यतीम कर दिया जाए, मैं ये बर्दाश्त नहीं करता, नोमान बिन बशीर ने कहा। उसके बाद हजरत मुस्लिम बिन अकील ने जवाब दिया मैं भी ये बर्दाश्त नहीं कर सकता, मैं भी तो फातिमा की औलाद से हूँ, मैं भी तो अली की औलाद से हूँ, मैं भी तो उन्हीं के घराने से हूँ, जब मेरा खून बहते हुए आप नहीं देख सकते हो तो मैं कैसे देख लूं जो मुझे चाहता है उसका खून बहा दिया जाए, जो मुझे चाहता है उसे यतीम कर दिया जाए, मैं भी बर्दाश्त नहीं कर सकता, हुसैन को आना होगा, नबी के नवासी को अपने दीन को जिंदा करना होगा। इमाम मुस्लिम बिन अकील ने जवाब दे दिया। इधर से वही यहूदी जब
खबर मिलती है तो यजीद ने उसी यहूदी को बुला के मशवरा किया और कहा कि वहाँ के हालात बड़े खराब हो गए हैं। मैंने सुना है कि मुस्लिम बिन अकील कूफा पहुँच चुके हैं और मुस्लिम बिन अकील ने 40,000 तकरीबन लोगों से बैत ले ली है और पूरे गवर्नर हाउस को कैद में कब्जे में ले रखा है, लिहाजा चढ़ाई करना भी मुमकिन नहीं लगता है। फौरन फौरी तौर पर उस यहूदी ने एक मशवरा दिया कि देखो ऐसा करो, नुमान बिन बशीर को मुअत्तल कर दीजिए और यहाँ से ऐसे इंसान को गवर्नर बना करके भेजिए, ऐसे इंसान को वहाँ का मुशीर आला बना कर भेजिए जिसकी बात आखिरी खत आखिर हो जाए, जिसकी बात आखिरी फैसल हो, आखिरी हुक्म हो। एक खत लिखा गया, ये अपने जियाद के हवाले कर दिया गया। ये उबैदुल्लाह इब्ने जियाद है, बड़ा सालिम बड़ा चाबिर शख्स है। ये उबैदुल्लाह इब्ने जियाद वो इंसान है जो यजीद के साथ में बैठ करके शराब के नोश उठाता है, ये यजीद के साथ में बैठ करके नाचो गानों को देखता है, ये यजीद के साथ बैठ करके ताश और पत्ते खेलता है, ये यजीद के साथ बैठ करके जिनाकारियां करता है। ये उबैदुल्लाह इब्ने जियाद को है, उसके हवाले वो खत कर दिया गया। उसमें एक ही लाइन लिखी हुई है, इसमें ये लिखा हुआ है कि तुम्हें पूरे कूफा का मालिक बना के भेजा जाता है। तुम सियाह करो तब तुमसे कुछ नहीं कहा जाएगा, तुम सफेद करो तब तुमसे कुछ नहीं कहा जाएगा, लेकिन हर आन में हुसैन से बैत होनी चाहिए। अगर इसके लिए हुसैन के बच्चों का खून बहाना पड़े तो बहा दिया जाए, मुस्लिम बिन अकील को मुअत्तल कर दिया जाए, मुस्लिम बिन अकील को शहीद कर दिया जाए, मुस्लिम बिन अकील को पकड़ लिया जाए, मुस्लिम बिन अकील के बच्चों को मार दिया जाए। सब कुछ खत में लिख करके अपने जियाद के हवाले कर दिया गया। इधर कूफा की सरजमीन पे बाबू हुसैन का इंतजार हो रहा है कि हुसैन आदम को खत पहुंच चुका है। एक खबर इन्हें खबर ला कर देती है, हुसैन मक्के शरीफ से चल दिए हैं, खरामा खरामा तशरीफ ला रहे हैं। कूफा में एक अजीब खुशी का माहौल था, लोगों के दिलों पर हुकूमत करने वाला हुसैन जब सामने आने वाला है तो वहीं पर हजरत मुस्लिम बिन अकील के बारे में इब्ने जियाद ने ऐलान कर दिया गवर्नर हाउस में आने के बाद में, और उसने ये कहा कि गवर्नर हाउस का अब मुदीर आला गवर्नर मैं हूँ, नुमान बिन बशीर को यहाँ से दूसरी जगह भेज दिया गया है, लिहाजा जिन लोगों ने मुस्लिम बिन अकील का साथ दिया तो उन्हें अपने बच्चों से हाथ धोना होगा, उन्हें अपने माल और मता को छोड़ना होगा, लिहाजा मुस्लिम बिन अकील का कोई साथ न दे। ये ऐलान कर दिया गया गवर्नर हाउस से। आज भी वही माहौल है, बड़े वही माहौल है। आप तारीख का आईना माजी का पढ़ें और फिर आज के अखबार रोशनी में यहाँ सुर्खियाँ देखें। पहले भी यही था, कूफा की सरजमीन पर जब 40,000 लोगों ने बैत कर ली, अपने आप को हुसैन पे कुर्बान करने के लिए तैयार हो गए थे, आखिर ऐसी कौन सी ताकत थी जो 40,000 को बितर कर दिया गया, ऐसी कौन सी ऐसी ताकत थी जिस ताकत ने मुस्लिम बिन अकील के 40,000 लोगों का साथ छोड़ने पर मजबूर कर दिया, कौन सी ताकत थी? वो ताकत थी, वो ताकत ये थी जो आज की ताकत है। यानी पहले ये गवर्नर हाउस बैठ कर यहूदी ने मशवरा दिया था, क्योंकि अगर मुस्लिम बिन अकील हावी हो गए तो फिर यजीद को खत्म होना होगा, लिहाजा उसके ऐलान के बाद में लोग फिर भी मुस्लिम बिन अकील के साथ में शामिल है। सही रिवायत के मुताबिक बताते हैं एक ऐलान के बाद में तो पूरा कूफे ने साथ छोड़ दिया था और कहा अपने बच्चे यतीम नहीं करेंगे, अपने बच्चों को बेसहारा नहीं देखना चाहते हैं, लिहाजा मुस्लिम बिन अकील आप वापस पक्के चले जाइए। ये खबर एक फैल गई थी, मुतशिर हो गई थी पूरे कूफा में और मगरिब की नमाज इमाम अली मकाम मुस्लिम बिन अकील ने पढ़ी है, पीछे मुड़कर देखा था तो कोई फर्द मगरिब की नमाज में नहीं था, तन्हे तन्हा मुस्लिम बिन अकील थे। वहां नमाज से मगरिब पढ़ने के बाद में आपने गश्त कूफा किया और कूफा का गश्त करने के बाद में एक बूढ़ी औरत दरवाजे पर बैठी थी, क्योंकि एक तरह का कर्फ्यू लग चुका था और कर्फ्यू में ऐलान ये था कोई अपने घर से बाहर दिखाई दिया तो उसे मार दिया जाएगा। एक बूढ़ी औरत को बैठे हुए देख के हाथ मुस्लिम बिन अकील ने कह लिया, पूछ लिया था ये बताइए आप कौन हैं और बताइए कौन है, सारे दरवाजे बंद हो चुके हैं, सारे घरों पर कुफ्र लग चुका है, मगर आप क्यों बैठी हैं? कहती मुझे ऐसा महसूस होता है कोई आले रसूल गुजरने वाला है, मुझे ऐसा लग रहा है कोई आले रसूल यहाँ से आने वाला है, कहीं तुम ही तो मुस्लिम बिन अकील नहीं हो? कहा हाँ मैं ही मुस्लिम बिन अकील हूँ। औरत फर्राई हुई आवाज में बोली हाँ
को पकड़ घर के अंदर ले गई। ए मुस्लिम बिन अकील, सुना है तुम्हारे दो शहजादे भी हैं, उन बच्चों को यतीम क्यों करना चाहते हो? यतीम ना करो, मुझसे ये गम देखा नहीं जाएगा और तुम यहाँ से रवाना मक्के के लिए हो जाइए। ये कूफा के वही लोग हैं मुस्लिम बिन अकील जिन्होंने आपके वालिद मोहतरम दगाबाजी की है, हुसैन के वालिद के साथ दगाबाजी की, वही तो लोग हैं। ये आवाज हो रही थी, गुफ्तगू हो रही थी, इतने में शोर हो जाता है कि मुस्लिम बिन अकील फला औरत के घर पर हैं। लोग आ जाते हैं लड़ने के लिए और लड़ने के बाद आते हैं, एक शेर के आगे हजार कुत्ते आ जाएं तो कुत्ते क्या कर सकते हैं? शेर का काम फिर भी यही है कि मैं वार करूंगा, शेर का काम फिर भी यही है कि मैं ही जीतूंगा। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने तलवार को निकाला और जंग शुरू कर दी है। हजरत मुस्लिम बिन अकील को तन्हा लड़ते हुए देख करके फिर जो 40,000 का मजमा जमा किया था, उन्होंने बैत ले ली थी, फिर से 40,000 का मजमा जमा हो गया। देखा तन्हे तन्हा मुस्लिम बिन अकील के अंदर इतनी ताकत आ सकती है तो हमें क्यों नहीं आ सकती है? फिर लोग जमा हो गए, लोगों ने किसी की बात को नहीं माना, फिर गवर्नर हाउस को घेर लिया गया और गवर्नर हाउस घेरने के बाद में उस मौके पर मुअज्जिन बयान करता है, अगर मुस्लिम बिन अकील चाहते तो पूरे दारुल इमारत की ईंट से ईंट बचा देते, एक को बचने नहीं देते। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने दीन का पास रखा था, कुछ ऐसा नहीं करना चाहते थे जिसकी बुनियाद पर हमें हर के दिन कोई जवाब देना पड़े। हजरत मुस्लिम बिन अकील ने पूरा गवर्नर हाउस घेर लिया था। मैं कहना चाहता जो बात बताना जा रहा था, पहले भी तारीख के माजी में भी एक बात रखी गई थी कि इनके इत्तेहाद को कैसे तोड़ा जाए, इनको कैसे पसपा किया जाए, इन्हें कैसे मारा जाए, इन्हें कैसे जेर किया जाए, इन्हें कैसे तबाह बर्बाद किया जाए, कैसे इनकी जायदादों को छीना जाए, कैसे इनको बेहरा किया जाए, कैसे शहराओं पे लटकाया जाए, कैसे इनकी लाशों पे घोले तोड़ाए जाए। ये सब पहले भी तरीके थे, आज भी वही तरीके अपनाए जा रहे हैं। तो वहां पर एक यहूदी ने कहा था, अगर तुम्हें इन 40,000 को अलहदा अलहदा करना है और तुम्हें अगर हुसैन और हुसैन के घर आने को तुम्हें एक एक करके मारना है तो आप देखिए क्या साजिश चली थी। तो उसमें यहूदी ने कहा था, पूरे कूफा के अंदर जो लाइट में मौलाना लोग हैं, मैं एक बात कह रहा हूँ लफ्ज़ मौलाना से ताबी करो, समझाने के तौर पे कह रहा हूँ कि अवामुन नास के अंदर जो बहुत ज्यादा बड़े बड़े मौलवी हजरात मुदीर आला की शक्ल में है, जो बड़े बड़े पीर की शक्ल में है, इनको गिरफ्तार कर लिया जाए, इन्हें दुनिया सजा दी जाए और ये दुनिया में अपने मुरीदों को सजा डालेंगे। आप यही हो रहा है आज भी, बड़े बड़े मौलवियों को खरीद करके और चैनल पे बैठा दिया जाता है, बड़े बड़े मौलवी को खरीद करके और खबरों को दे दिया जाता है, बड़े बड़े मौलवी को कब्जा कर लिए कर लेने के बाद उनके पीछे जो रियाया होती है वही करके वो बड़ा चाहता है। पहले कूफा के गवर्नर हाउस के अंदर चुन चुन के आदमियों को जमा कर लिया गया, किसका असल रुख सुख है, किसकी रिफत और इज्जत है, कूफा के अंदर किसको लोग मानते हैं, उन सारों को पकड़ पकड़ के रात के अंधेरे में, रात की सियाही में, उस अंधेरी अंधेरी पाते में सबको जमा कर दिया गया। किसी को कानों कान खबर ना हुई थी कि गवर्नर हाउस के अंदर सबने सब जमा हो गए थे। अल्लाह हु अकबर, सुबह जब नमूदार होती है, सुबह नमूदार होने के बाद में इब्ने ज़ियाद ने कहा, ये ज़ेवरात रखे हुए हैं, ये है दुनिया तुम्हारी और साथ में तुम्हारे बच्चों की हम जिम्मेदारी लेते हैं, तुम्हें मालदार किया जाए, ये है नक्शा है, तुम्हें फला जगह की हुकूमत दी जाएगी, तुम्हें फला जगह की हुकूमत दी जाएगी, क्योंकि इब्ने ज़ियाद को पूरा मालिक बना के भेजा था और यजीद की मोहर, यजीद ने अपनी मोहर दे के भेजा था, तुम्हें जैसा करना हो करना पर मुझे हुसैन की पैत चाहिए है। इब्ने ज़ियाद कर रहा है, उसने कहा ये नक्शा है, रे की हुकूमत तुम्हें मिल जाएगी, फतह तुम्हें मिल जाएगी, सारे इलाके दिखा दिए गए थे। अब लोग खामोश हो गए, लोगों को खरीद लिया गया, दुनिया में उनको उनसे दीन छीन लिया गया, दुनिया दे दी गई। मेरे आका फरमाते हैं एक वक्त ऐसा आएगा लोग खुलेआम दुनिया को लेंगे, दीन को छोड़ देंगे, वो आज का जमाना है। एक में आता है एक वो दौर होगा कि लोग खास होंगे, खास होकर खास को ले लेंगे और खास को छोड़ देंगे। ये वही लोग थे जिन्होंने दीन को दे दिया था और दुनिया को इख्तियार कर लिया था। अब गवर्नर हाउस के बिल्कुल एंड बिल्कुल मीनारे पे खड़ा कर दिया, एक एक बंदे को खड़ा किया गया और फिर कहा गया तुम अपने मानने वाले से कहो कि मुस्लिम बिन अकील का साथ नहीं दोगे, लिहाजा तुम छोड़ के चले जाओ, हम तुमसे कह रहे हैं, मेरी बात मानते हो कि नहीं मानते हो, मेरे मानने वाले हो कि नहीं मानने वाले हो, अगर तुम मेरे चाहने वाले हो, मेरे मानने वाले हो, तो इस काम में तरीका रखा
गया है, जो जिसका मानने वाला होता है उसी की बोली बोलता है, उसी के नक्शे कदम चलता है, वो चाहे गुमराह क्यों ना हो। इस तरह के अल्फाज थे कि माशाल्लाह रब्बिल आलमीन। लोग एक एक करके बोलते गए और मजमा मुंतशिर होता चला गया। अब तन्हे तन्हा हफ्ते मुस्लिम बिन अकील रह गए हैं, अब मुस्लिम बिन अकील अकेले रह गए हैं। मुस्लिम बिन अकील कहते मौला मुझे अपना कोई खौफ नहीं है, मुझे अपना कोई गम नहीं है। पहले भी बड़ों को बड़े दीनदारों को खरीद करके और उनकी दुनिया और आखिरत दोनों को बर्बाद कर दिया था। आज भी वही माहौल है, दुनिया की जरा सी लालच के लिए लोग अपने दीन को बेच देते हैं। आज शऊर और आगाही अगर इनके अंदर आ जाए, आज अगर इनके अंदर असर और रुसूख के माजी आ जाए, तो यकीनी तौर पर हम कामयाब हो सकते हैं, हम इख्तदार में आ सकते हैं, हमारी ताकतें बन सकती हैं, हम एक भूखंड को बंद कर सकते हैं। और अब तक हम ऐसा नहीं करते हैं तो कल भी हम मारे गए थे, आज भी हम मारे जाएंगे। हमें चाहिए इस्लाम ही वो पौधा है जिसकी शाद के लिए हमें जाने दे देनी चाहिए, जिसकी तबलीग के लिए हमें मालो दर खर्च कर देना चाहिए, जिसके दीन के लिए हमें अपने बच्चों को कुर्बान कर देना चाहिए। शायद बहुत पहले कहा था, इस्लाम की फितरत में कुदरत ने वो लचक दी है, इसे जितना ही दबाओगे उतना ही उभरता चला जाएगा। कसम फरमाते हैं मैं इतने ही तन्हा रह गया, सबके सब चले गए, अब मुझे गिरफ्तार कर लिया गया। जब मैं गिरफ्तार हो गया लेकिन मैंने तलवार को नहीं दिया। एक मोहम्मद बिन अशअश नाम का शख्स था, वो लड़ता रहा मुस्लिम बिन अकील से, वो जख्मी हो गया, उसके तमाम साथी जख्मी हो गए। लोग कह रहे थे मुस्लिम बिन अकील की अगर तलवार न रुकी तो एक भी कूफा में बचेगा नहीं, मुस्लिम बिन अकील की तलवार रुकनी चाहिए। अब तलवार रुके कैसे, रोकेगा कौन? ये अली के शहजादे हैं, इनकी तलवार को कौन रोकेगा? किसमें ताकत है? ना आसमान में ताकत है, ना जमीन में ताकत है, ना सितारों में ताकत है, ना चमक में ताकत है, ना दमक में ताकत है, ना दुनिया में ताकत है, ना दुनियादार में ताकत है। ये तलवार रुके कैसे? हजारों की तादाद में लोग पसपा हो गए, गिर गए। कुछ लोग ये भी कह रहे थे हमें अलहदा करके तुम सोच रहे तुम बच जाओगे? तुम बचोगे नहीं, हम अकेले हैं, हम इतने हो करके अकेले हो गए। अल्लाह ने 40,000 की ताकत को एक मुस्लिम बिन अकील में पेबस फरमा दी है। ऐसा लगता था, ऐसा महसूस होता था कि ये जो इमामा शरीफ बंदा हुआ है हजरत मुस्लिम बिन अकील पर, या मुस्लिम बिन अकील करना हो क्योंकि यहाँ दस्तार बंदी अभी अभी मेरे आका ने फरमाई हो, तलवार चलती थी तो ऐसा महसूस होता था कि अली मुर्तजा की जुल्फिकार चल रही है, हजरत अली मुर्तजा अपने बाजू को हिला रहे हैं और मुस्लिम बिन अकील तलवार को चलाते जा रहे हैं। ऐसा लगता था अजान हो गई, मुस्लिम बिन अकील की तलवार रुक रुक। अल्लाह के बंदों में अल्लाह के हो जाते हैं उन अल्लाह का नाम ही रोक सकता है, कोई नहीं रोक सकता है। अजान हुई, तलवार रुक गई, मुस्लिम बिन अकील को गिरफ्तार कर लिया। अशअश मोहम्मद बिन अशअश ने, अशअश के बेटे ने कहा तलवार हमें दे दो। मुस्लिम बिन अकील ने कहा तलवार तुम्हें नहीं दे सकता, कहा मैं तुम्हें जमानत देता हूँ तुम्हें कुछ नहीं हुआ, गवर्नर हाउस में तुम्हें लेकर के जाएंगे। गवर्नर हाउस में लेकर के पहुंचे, धोखे में धोखा, धोखे पर धोखा, एक को धोखा कि अपने बच्चों से अलग होना पड़ा मुस्लिम बिन अकील को। कोई नहीं जानता कि मुस्लिम बिन अकील के बच्चे कहाँ हैं, कोई नहीं जानता है, बस दिल में दर्द है जो किसी से कह नहीं सकते। ये ऐसा राज है किसी को बता नहीं सकते। तुमने गैरों से कहा, गैरों से सुना, कुछ हमसे सुना होता, कुछ हमसे कहा होता, कुछ अपनी कही होती, कुछ हमारी सुनी होती, तब राजे तब सरबस्ता खुलते, फिर पता चलता कूफा में कौन था, कौन गया। तुमने सिर्फ और सिर्फ यजीदियों के बारे में देखा है, हुसैनियों के बारे में नहीं देखा है। ये मुस्लिम नकील का शहजादा, ये अकील का शहजादा हजरत मुस्लिम गिरफ्तार हो गए। गवर्नर हाउस में लेके पहुंचे वो सारे जो बिके हुए थे, जो दीन दीन के ठेकेदार अपने आप को समझ रहे थे, सब के सब गवर्नर हाउस में उस इब्ने ज़ियाद के नीचे बैठे थे, इब्ने ज़ियाद तख्त पे बैठा था। यही पे मुस्लिम नकील ने कहा अबे कूफा की सरबराही करने वालों सरबरा सुनो, यहाँ से अपनी हाथ देख लो, अंधेरी कब्र का अंधेरा यहाँ से देख लो, जब तक तुम दीन के जिम्मेदार थे तुम्हें लोगों ने सरों पे बिठाला था, आज तुमने दीन छोड़ा है, एक फाजी को फाजी के कदमों में पड़े हुए हो, ये तुम्हारी हार बता रही है, ये हमारी जीत बता रही है। हम कल भी मैदान में थे, आज तने तन्हा हो गए कि हम मैदान में नजर आते हैं। अब मुस्लिम बिन अकील ने इतनी बात कही और आगे बढ़ गए।
तलवार को छीन लिया गया। चारों तरफ से लोग नेज लिए खड़े हैं। मुस्लिम अकील हरकत करेंगे, हम नेजा चला देंगे, तलवारें टंगी हुई हैं। मुस्लिम अकील अगर कदम को आगे बढ़ाए बोटियां बना दी जाएंगी। आपने कहा मुझे कोई गम इस बात का नहीं है कि तुम मेरी बोटियों का क्या करोगे, मुझे इस बात का गम नहीं है कि तुम मेरे साथ क्या करने वाले हो। गम तो बस एक बात का है, गम सिर्फ एक बात का है कि मुझ कहे मुझ अकील के बेटे के कहने पर तुम कूफियों ने मुझसे खत लिखवाया। तुम मुझे बयात ना देते तो मैं अपने भाई को खत नहीं लिखता। मेरा भाई अपने बच्चों को लेकर बच्चियों को लेकर कूफा ना आते। अरे मुझे इतना मौका तो दिया होता नबी के नवासे को मैं मक्के या मदीने में रोक देता। मुझे बस इसकी फिक्र है, किसी की फिक्र नहीं है, बस इसकी परवाह है, किसी की परवाह नहीं है। और रही मेरी बात तो मुझे कोई जबान ना दे, मुझे ऐसा जो करना चाहते हो करो, बस इतना कर दो मुझे मारने के बाद मेरी खबर हुसैन को दे देना, मेरी खबर हुसैन को दे देना, मेरे नासु अदा के पाले हुए नबी की याद हुसैन मुकद्दस को एक खत मोहम्मद बिन अशस लिख देना, यहाँ के हालात आगा कर मुझसे वादा कर तू वादा कर। और दूसरी मैं तुझे वसीयत ये करता हूँ कि मुझे जैसे चाहे ये कत्ल करें लेकिन बाद में मेरी तू तदफीन कर देना। और तीसरी वसीयत उसने उन्होंने की थी मुस्लिम अकील रज़ियल्लाहु ताला अन्हु ने कि हजरत इमाम हुसैन अली मकाम रज़ियल्लाहु ताला अन्हु को सच्ची खबर दी जाए, उसमें कोई झूठ ना हो। एक तारीख के एतबार से इख्तलाफात बहुत ज्यादा है। लोगों ने कहा कि मुस्लिम बिन अकील की जिस्म मुकद्दस को लोग उठा लिए गए, किसी को पता नहीं उन्होंने कहां उन्हें मदफून किया, दफन किया। एक तारीख का आईना ये बताता है कि हत्या मुस्लिम बिन अकील के ऊपर लेके गए और सर आपका उड़ा दिया गया, कोई सर ले गया तो कोई तन ले गया। कहां दफन है सर, कहां दफन है तन, कोई नहीं जानता। एक तारीख का आईना ये बताता है कि हत्ते मुस्लिम बिन अकील को चारा काटने वाली मशीन होती उसमें डाल के कीमा बना दिया। दर्द की कोई हद होती, जुल्म की कोई इंतहा, आसमान भी क्यों ना रोए। एक मोरी लिखता है कि पूरी दुनिया में नबी के मुकद्दस शहर से लेकर कोहे काब की आखिरी मंजिल तक आसमान और दुनिया का कोई खित्ता ऐसा है ही नहीं जो गमे हुसैन में ना रोया हो। क्यों ना रोया? बहरहाल हमारे दोस्त जनाब शाहिद साहब की मार्फत मालूम पड़ा कि आज जो मदारे मुस्लिम बिन अकील है वो वहां की जामा मस्जिद है, उसी के पहलू में। वल्लाह आलम बिसवाब। अल्लाह अपने महबूब बंदों के मज़ारात को जहां मुतय्यन कर देता है हम उन्हीं में उनकी रूहें समझ लेते हैं। अल्लाह रब्बुल इज्जत करम फरमाए हुसैनियों पर। मुस्लिम बिन अकील को गिरफ्तार कर लिया गया और गिरफ्तार करने के बाद में आपको शहीद कर दिया गया। इन्ना लिल्लाहि व इन्ना इलैहि राजिऊन। ऐ मुसलमानों ने अहले सुन्नत, ये इमाम किसको वफा की पहली शहादत है जिसको मुस्लिम बिन अकील कहा जाता है। ये करबला के खून की पहली मंजिल है जो फुब्बारे मुस्लिम बिन अकील से उठते हैं। ये वो पहला गम है जिसमें पूरा कूफा बर्बाद कर दिया गया। मुस्लिम बिन अकील ने बात कही थी, अरे मेरे खून से हाथों को रंगोगे तो सिर्फ कूफा बर्बाद होगा, और हुसैन के खून से अपने हाथों को रंगा पूरी दुनिया से नेस्तो नाबूद कर दिए जाओगे, मैं यहाँ चैन पाओगे। और जो जो हुसैन के साथ गद्दारी करेगा वही शख्स कल यजीद के साथ गद्दारी करेगा। यजीद को खबर भी ना होगी हम क्या करके आए थे और क्या कर रहे हैं। बात खत्म हो गई मुस्लिम अकील की शहादत होने के बाद, कूफा पे कब्जा हो गया और इधर हज़रत इमाम हुसैन अली मकाम रवा दबा चले आ रहे हैं।
حضرت مسلم بن عقیل کے دو شہزادے میں ذکر کیا تھا، ابراہیم و محمد۔ یہ ابراہیم و محمد کہاں تھے؟ ایک قاضی شریف صاحب ہیں، یہ محب اہل بیت، اور جو نبی یا آل نبی سے محبت کرتا ہے اس کا دل ہی جانتا ہے اس کے لیے کیا کر سکتا ہے۔ جو محبت کر لیتا ہے وہ جانتا ہے یہی محبت دولت ہے، یہی محبت شہرت و عزت ہے، یہی محبت شفاعت و نجات ہے، یہی محبت کا نام جنت ہے، دوزخ سے نجات ہے، یہی محبت اہل بیت کی محبت ہے۔ قاضی شریف نے سنا کہ میں قاضی کوفہ ہوں، اگر میں ان بچوں کو لے کر جاتا ہوں تو پھر میں گرفتار کر لیا جاؤں گا اور ان بچوں کو بچا بھی نہیں پاؤں گا۔ انہوں نے اپنے ایک بیٹے کو بلایا، کہا یہ دونوں بچے یہ آل نبی ہیں، مسلم بن عقیل کے شہزادے ہیں۔ بیٹا آج رات میں قافلہ مدینے کی جانب جانے والا ہے، تجارتی قافلہ ہے، اس قافلے کے قریب ان بچوں کو لے آ کے چھوڑ آؤ اور کہو اس قافلے میں شامل ہو جائیں اور اس کے بعد میں مدینہ چلے جائیں۔ اور ان بچوں سے کہہ دیا کہ تم اپنے آپ کو بتا دینا کہ ہم مسلم بن عقیل کے شہزادے ہیں، مسلم بن عقیل کے شہزادے ہیں۔ یہ بھیجنے سے پہلے حضرت قاضی شریع آئے ہیں اور حضرت ابراہیم محمد کے سر پہ ہاتھ پھیرا، اور جب ہاتھ شب پھیرا مسلم بن عقیل تو آرو ہی رہے تھے، آنکھیں نم تھیں، زارو قطار آنسو گر رہے تھے، موتیاں وہ آنسو کے قطرات ایک موتیوں کی لڑی بنائے ہوئے تھے۔ حضرت مسلم بن عقیل کے شہزادے بول پڑتے ہیں، اتنی شفقت سے کوئی ہاتھ جب ہی رکھتا ہے جب اس کے باپ ختم ہو جاتے ہیں، جب بچے یتیم ہو جاتے ہیں۔ اتنا کہنا تھا، قاضی شریف کی دونوں باہوں سے بچے لپٹ جاتے ہیں، پھر زارو قطار رونا شروع کر دیتے ہیں، ہاں ہاں میرے بچوں تم یتیم ہو چکے ہو پر اپنی آنکھوں کے سامنے تمہارا خون بہتا ہوا یہ قاضی شریف نہیں دیکھ سکتا، اس لیے میں چاہتا ہوں تم مدینہ پہنچ کر کے مدینہ والوں کو خبر کر دو کہ تمہارے باپ کو کوفیوں نے شہید کر دیا ہے۔ بچے یاد رکھنا، مسلم کی شہادت تو ہو چکی ہے، تم نہ شہید ہو جانا۔ کہہ کر کے قاضی شریف نے اپنے بیٹے کے حوالے کیا اور کہا جاؤ مدینے کے شاہراہ، مدینے کی جانب جانے والے راہ پہ چھوڑ کر آ جاؤ۔ وہ لے کر کے گئے، غبار اڑ رہی تھی، کہا یہی قافلہ جا رہا ہے اس پہ شامل ہو جاؤ۔ چھوٹے چھوٹے بچے رات بھر چلتے رہے وہ کوفہ کی زمین اور ریت کی زمین جس میں پتھر بھی شامل ہیں، ان کے پتھروں نے اس ریت کے ذرات نے بھی رحم نہ کیا، اس کوفہ کی سرزمین پر دونوں بچوں کے تلووں کی کھال چھل گئی۔ بچے اسی میں تڑپتے رہے، ایک بھائی دوسرے بھائی سے بولتا کہ مدینہ کتنی دور ہے کہ ہم مدینہ نہیں پہنچ پا رہے۔ انشاءاللہ تعالی یہی سے وہ کل بیان کرنے کا پھر لمبی گفتگو ہو جائے گی انشاءاللہ تعالی۔ آج مہلت چاہتے ہیں پروردگار عالم شہدائے کربلا حضرت مسلم بن عقیل رضی اللہ تعالی عنہ کے صدقے میں ہماری دعائیں قبول فرما اور ان کی ایسی ہمیں ہمت و طاقت فرما۔ اے اللہ ان کی جیسے شریعت کی حفاظت ہمیں فرما، ہم بھی دین کی حفاظت کریں، دین کی تقویت کے لیے اپنی جان و مال کو خرچ کریں، ہمیں توفیق عطا فرما، ہمیں اپنے اپنے محبوب بندوں کی رضا عطا فرما۔ استغفر اللہ ربی من کل ذنب واتوب الیہ، واخر دعوانا الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔